हेलो दोस्तों। आज मैं आपको एक कविता सुनाने जा रही हूँ जो मैंने आज अभी लिखी है। दरअसल मेरे घर के पास में एक चिड़िया ने घोंसला बनाया है और वह रोज़ सुबह हमारे घर पर आ जाती है। तो उसको देखकर मुझको एक कविता सूझी जो मैं आपको सुनाती हूँ। रोज़ सुबह आ जाती है और आंगन में पड़े हुए दानों को चुग जाती है। कुछ चुगती कुछ मुंह में दबाकर फुर्र से उड़ जाती है। दाना अपने बच्चों को खिलाकर फिर वापस आ जाती है। फुदक फुदक कर चलती पूरे घर में, मानो घर पर अपना हक जताती है। जो भी मिलते तिनके घर में उनको उठा ले जाती है। ऐसी है एक प्यारी चिड़िया जिसका नाम रखा है मैंने प्यारी प्यारी चुनमुन चिड़िया। ओके, थैंक यू।